अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे सब्सक्राइबर व्यूअर्स एंड फॉलोअर्स। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। तो आज हमारा व्लॉग जो है वो है बहुत ही एडवेंचर पे। ये है वाटरटन पार्क का व्लॉग। एक्चुअली ये एक नेशनल पार्क है और इसमें हमारी खूबसूरती ये है कि ये हम यहाँ पर वाइल्ड में 2 रातें जो हैं स्टे करेंगे और आपको दिखाएंगे कैंपिंग और सब कुछ। और हमारा ट्रैवल हो चुका हुआ है स्टार्ट। तो ये देखें हमने ली रास्ते से ट्रेन। तकरीबन हमें 8 से 9 घंटे लगे वाटरटन पार्क जाने के लिए। बच्चों के साथ थे हम, तो हम ज़रा रुक के गए थे। तो ये देखें ये हम रुके हैं एक सिनेमा में। यहाँ पर जो थी बच्चों की गेम्स थी, इन्होंने यहाँ पर थोड़ा बहुत इंजॉय किया। हम लोग को ठहर के गए थे, रास्ते में बहुत जगह रुके क्योंकि बच्चे साथ हों तो आपको पता ही है कि बच्चे इतना ज़्यादा लॉन्ग ट्रैवल में एक जगह नहीं बैठ सकते। तो हम रुक के गए और हमने काफ़ी इंजॉय किया। तो ये हमारा रास्ते का ट्रैवल है। तकरीबन ये था 8 से 9 घंटे का सफ़र जो हमें तय करना था। और ये जी रास्ते में आ रहे हैं खूबसूरत व्यूज़ जो मैं आपके साथ शेयर करूँगी। यहाँ पे जो था मुझे ये सूरज बहुत अट्रैक्ट कर रहा था। तो खैर ड्राइव काफ़ी लंबी थी हमारी और हमें जाते जाते जो थे काफ़ी रात हो गई। तकरीबन रात के 11 बजे हम पहुँचे जहाँ पे हमारी बुकिंग थी। जैसे ही हम वहाँ पे पहुँचे तो हमने वहाँ पे लगाना था अपना कैंप। तो खैर बहुत ये रात के 11 बज चुके हुए थे, ये तकरीबन अब 12 बज गए हुए थे। और यहाँ पर जो है ये एक जंगल है। यहाँ पे क्रीक कैंपिंग ग्राउंड है ये, जिधर हमने अपनी कैंपिंग करनी थी। तो ये देखिए हमारा कैंप जो है वो लग के तैयार हो चुका हुआ है क्योंकि बहुत रात हो चुकी हुई थी। तो मैं बच्चों को देख रही थी और यहाँ पर ये जो थे 2 अदर हमारे बहादुर नौजवान, इन्होंने कैंप लगाए और फिर हम इनके अंदर आ गए। तो खैर यहाँ पे ये जो है क्रीक कैंपिंग ग्राउंड, यहाँ पर ब्लैक बियर बहुत ज़्यादा होते हैं। तो ये देखें ये हमारा बिल्कुल फर्स्ट एक्सपीरियंस है कैंपिंग का। और देखें कितना अंधेरा है और ये हमारा कैंप के अंदर का व्यू मैं आपको दिखा रही हूँ। और ये देखें इसके बाबा और असलान ये जो है आराम कर रहे हैं क्योंकि हम लोग काफ़ी सफ़र करके आए हुए थे। तो बस हमने खाना खाया और बस फिर हमने आराम कर लिया। और ये देखें हमारा कैंप। और जी ये अब मैं आपको दिखा रही हूँ, ये हमारी मॉर्निंग हो चुकी हुई है। अजलान जो है घोड़े बेच के अभी तक सो रहे हैं। और फर्स्ट टाइम इतनी सुबह मैं उठी और वो भी बहुत मज़े की हवा थी और बहुत ही खूबसूरत मॉर्निंग थी एक वाइल्ड जगह पे। और ये देखिए ये सारा जंगल है, जंगल के बीच में हमने कैंपिंग की थी अपनी। और यहाँ पर एक छोटी सी नदी भी बह रही थी पीछे ही हमारे ना कैंप के पीछे। तो ये देखें ये दूसरा कैंप जो है ये मेरी फ्रेंड का है। और ये सारा कैंपिंग एरिया है। यहाँ पे लोगों ने जो है कैंप लगाए हुए थे और कुछ लोगों ने तो ट्रकों के घर बनाए हुए थे जिन्हें कैंपर भी कहते हैं। और ये देखें जी खूबसूरत मॉर्निंग और इर्द गिर्द हमारे पहाड़ हैं और बीच में ये जंगल है और बहुत ही मतलब नेचुरल खूबसूरत जो है ना लग रही थी मॉर्निंग। तो बस अब सब तैयार हो रहे हैं, रेडी हो रहे हैं मॉर्निंग के लिए। और ये हमारा फर्स्ट एक्सपीरियंस था कि मैं इधर ओपन जो है स्काई में और इस तरह वाइल्ड जगह पे और कैंप लगा के तो मैं यहाँ पर रात गुजारी हमने। तो बहुत ही मज़ा आया। तो ये देखें एक छोटी सी नदी है और वो हमारा कैंप है। रात के टाइम तो हमें काफ़ी डर भी लगा क्योंकि यहाँ पे ब्लैक बियर बहुत ज़्यादा होते हैं। तो इस चीज़ का हमें बहुत एहतियात करनी होती है कि हमें कोई भी खाना वगैरह बाहर नहीं छोड़ना, सब कुछ समेट के तो फिर हम सोने गए थे कि कोई ब्लैक बियर ना आ जाए। ये देखें जी
है ना खूबसूरत जगह और बहुत ही प्यारी और इतनी पुरसकून। यहाँ पे हर चीज़ का इंतज़ाम था, वॉशरूम भी थे और जो है बर्तन धोने वगैरह सब की जगह थी। तो सब क्लीनिंग का बहुत ख्याल रखा हुआ था, सब कुछ साफ़ सुथरा था। और ये देखें, ये बच्चे जो है मॉर्निंग टाइम में ही चार्ज हो गए हैं और ये खेलना शुरू कर दिया है। और अज़लान तो बस यहाँ से स्टोन उठा रहा था और पानी में डाल रहा था, जो कि नदी सी बनी हुई है इसमें। इन्होंने काफ़ी इंजॉय किया इस चीज़ को। मुझे डर था कि ये नीचे ना गिर जाएं, लेकिन ये जो हैं ये कहाँ सुन रहे थे, ये तो बहुत एक्साइटेड हुए थे और ये इस तरह से स्टोन डाल के इंजॉय कर रहे थे। ये देखें, बार बार स्टोन जो हैं ये थ्रो कर रहे हैं, इनको मज़ा आ रहा था। और वो सामने जो है ये वॉशरूम है, इन्होंने आर्टिफिशियल वॉशरूम बनाए हुए थे, लेकिन वो साफ़ सुथरे थे, क्लीनिंग का ख्याल रखा हुआ था। और ये देखें, सूरज जो है बिल्कुल जो है ये तकरीबन 8 साढ़े 8 का टाइम हो रहा है। और जो है ये देखें, ये कैंपर हैं, ये सब गाड़ियों के घर हैं साथ ही ना। तो लोग यहाँ पर यही करते हैं, जब इनको लॉन्ग छुट्टियाँ हो जाती हैं या इनकी रिटायरमेंट हो जाती है तो ये इस तरह से कैंपर वाले घर लेते हैं और फिर इधर आके अपनी लाइफ गुजारते हैं। तो कैनेडियंस में यहाँ पे ज़्यादा मशहूर है कि ये लोग कैंपर में भी रहते हैं। और जी ये देखें, हम ब्रेकफास्ट की तैयारी कर रहे हैं। यहाँ पे हम अपना स्टोव और खाने पीने की सब चीज़ें साथ लेकर आए हुए थे ताकि हमें कुछ प्रॉब्लम ना हो। जंगल में आपको कहाँ कोई चीज़ मिलती है खाने के लिए। तो ये देखिए, हमारा ब्रेकफास्ट रेडी हो रहा है। और जो है ट्रैवल, इसमें मुझे बहुत कुछ लर्न करने को मिला हुआ। और यहाँ पर ज़्यादातर हम चीज़ें वो लेकर आए थे जो क्विक कुक हो जाएं। और ये जो पराठे थे ये भी हमारे जो थे फ्रोज़न थे। और ये देखें, अब हमने नाश्ता वगैरह सब कर लिया, ब्रेकफास्ट वगैरह डन किया और फिर हमने अपने कैंपिंग वगैरह सब कुछ चीज़ें जो थी दोबारा से गाड़ी में लोड की, क्योंकि हम यहाँ पे इधर अकेला नहीं छोड़ सकते थे अपनी चीज़ों को। तो ये हमारे 2 अदद शरारती बच्चे, इनको आरिफ लेके जा रहे हैं। यहाँ पर ये जो है ना, इसमें हम सामान डाल के तो वापस जो है ना गाड़ी में रख रहे थे। तो ये जी हमारा रास्ते का व्यू बहुत ही प्यारा था, बहुत ही खूबसूरत था। पहाड़ थे, ग्रीनरी थी। ये देखें, ये छोटी छोटी लेक्स आ रही थी रास्ते में और बहुत ही खूबसूरत सीन थे। ये व्यू देखने के लिए हम थोड़ी देर के लिए रुके और उसके बाद फिर हमने दोबारा से चलना शुरू किया। और जी ये एक और लेक, बहुत ही खूबसूरत ये लेक थी। और आप देख रहे हैं कि जो है पहाड़ है, लेक है, ग्रीनरी है। ग्रीनरी तो अभी तो मतलब है ग्रीन, लेकिन इतनी ग्रीनरी नहीं है क्योंकि हम जो हैं अब विंटर के करीब आए हैं। तो अब जो है यहाँ पे ख़िज़ां का मौसम आने वाला है। तो खैर ये लेक बहुत ही प्यारी है। यहाँ पर ये देखें, खूबसूरत व्यू बिल्कुल, और पानी भी बिल्कुल साफ़ सुथरा था, बिल्कुल क्लीन वाटर था। और हम यहाँ पर उतरे थोड़ी देर के लिए इस लेक में। अज़लान तो पानी देख के बहुत ज़्यादा एक्साइटेड था, हालांकि पानी बहुत ज़्यादा कोल्ड भी था, लेकिन वाटर इसको तो यही था कि बस मुझे वाटर में छोड़ दो, बस मुझे मत पकड़ो। तो ये बहुत ही, देखें आप भी देख सकते हैं, बिल्कुल जन्नत की जैसी जगह थी, बिल्कुल ही बहुत प्यारी खूबसूरत। और अज़लान की पूरी कोशिश थी कि ये अंदर पानी में ना डुबकियां लगाए।
पानी का इस तरह से आना और हवा भी बहुत तेज़ थी, तो बहुत ही खूबसूरत लग रहा था। ये बिल्कुल ऐसे जैसे जो है ना, आप कोई ड्रीम ही देख रहे हो, ड्रीमी दुनिया में हो। तो खैर ये देखें बहुत ही, और ये मैं मॉडलिंग करते हुए आपको अक्सर ही नज़र आऊँगी यहाँ पे। ये देखें जी, आरिफ साहब और अजलान खान। मौसम बहुत ही ज़बरदस्त था, हवा बहुत अच्छी थी, व्यू भी बहुत ज़बरदस्त थे, और अजलान जो था वो तो बस अनकंट्रोलेबल था। और ये देखें अजलान खान, और खूबसूरत सीनरी पीछे से बहुत ही प्यारी। पानी देखें आप कितना साफ सुथरा है लेक का। फिर हम चल पड़े, क्योंकि ये तो हमारा थोड़ा सा हमने रुके थे यहाँ पर, फिर हम चल पड़े वाटर टन की तरफ। और ये देखें ये खूबसूरत लेक और पहाड़ों के बीच में, बहुत ही ज़बरदस्त कुदरत। नेचर जो है हमेशा इंसान को फैसिनेट करती है। तो ये देखें ये खूबसूरती, बस ये जब चीज़ें देखते हो तो बस आप अल्लाह ताला का बहुत शुक्र अदा करते हो कि अल्लाह ताला ने इतनी कमाल की चीज़ें बनाई हैं ना। तो बस जो है आपका दिल जो है बिल्कुल बाग बाग हो जाता है कि इतनी ही खूबसूरत जगह में हम कैसे, ये बस जन्नत की तरह ही लगती हैं। देखें ऊंचे ऊंचे पहाड़, ग्रीन दरख्त, और इन पहाड़ों के बीच में मुझे ना वो घर नज़र आ रहा था, वो मुझे बहुत प्यारा लगा। तो जी ये है हमारा वाटर टन नेशनल पार्क। ये इसकी खासियत ये है कि ये जो है ना, ये कनाडा और यूएस के बिल्कुल बॉर्डर पे है। एक तरफ जो है कनाडा है, अल्बर्टा प्रोविंस है, और दूसरी तरफ जो है वो यूएस की स्टेट है मोंटाना। तो ये इन दोनों के दरमियान में जो है ना ये लेक, ये बॉर्डर का काम कर रही है। तो यहाँ से जो है शिप जाती है, मतलब टूर के लिए यहाँ से यूएस बॉर्डर क्रॉस होता है, और उधर से वहाँ से टूर लगा के लोग वापस आ जाते हैं। तो वो शिप भी मैं आपको भी दिखाऊंगी कि वो कौन सी शिप जाती है। तो खैर ये बहुत ही खूबसूरत लेक है। और ये देखें यहाँ पे मैं थोड़ी सी चाह रही हूँ कि मैं भी मॉडलिंग कर लूँ मैं आपको अपना आप भी दिखाऊँ कि मैं भी हूँ यहाँ पे। तो ये जो है ज़बरदस्त किस्म की जो खूबसूरती है, नेचर और व्यूज़ इतने ही शानदार है ना कि बस क्या ही बताया जाए आपको। तो जैसा कि आप देख रहे हैं कि यहाँ पे रश भी बहुत था, और पानी यहाँ का भी बहुत साफ़ था, और लोग यहाँ पे बहुत इंजॉय कर रहे थे। अजलान को हमने भी फाइनली छोड़ दिया कि भाई तुम जाओ, अब पानी में घुस सकते हो तो इंजॉय करो। तो ये देखें अजलान ने ये जो सेफ्टी जैकेट इसलिए पहनी हुई है कि यहाँ पे अजलान करेगा बोटिंग, और बोट अभी जो है हमारी वो प्रिपेयर हो रही है, उसमें हवा भर रहे थे। मेरी फ्रेंड जो हैं उसकी दो बेटियां हैं, जो माशाल्लाह उसकी बड़ी बेटी है वो अच्छी बोटिंग कर लेती है। तो उसके बाबा जो थे उसकी बोट रेडी कर रहे थे, आरिफ और वो मिलके, और बस थोड़ी ही देर में वो बोट रेडी हो जाएगी तो फिर ये लोग भी बोटिंग करेंगे। यहाँ पे ये जितनी बोट्स हैं सबकी अपनी अपनी प्राइवेट बोट हैं। ये यहाँ पर जो हैं कनेडियंस वो यहाँ पर बहुत ही इंजॉय करते हैं, बोट्स जो हैं अपनी प्राइवेट ले आते हैं, और यहाँ पे पिकनिक भी करते हैं, बोटिंग भी करते हैं। और आप देख सकते हैं ये फैमिली पार्क भी है, और कपल भी आ रहे हैं, हर एक चीज़ है, मतलब फुल ऑफ एंटरटेनमेंट है यहाँ पे। ये देखें लोग बोटिंग कर रहे हैं, और व्यू देखें आप कितना ही शानदार है, ज़बरदस्त किस्म का। वाओ। और जी ये मैं ये हमारी बोट रेडी हो चुकी हुई है, और अजलान से तो बिल्कुल सब्र ही नहीं ना हो रहा
कि ये थोड़ा सा सब्र कर ले कि बोट पानी में जाएगी तो ही तो हम चला सकेंगे। तो बस हमने इसको जो है जैसे तैसे करके बाहर निकाला और बोट को हमने जी पानी की तरफ किया। और हमें ये था कि पानी ज़्यादा डीप ना हो, इसलिए आरिफ जो थे सबसे पहले वो उतरे और जो थे ना इनके नीचे जो स्टोन थे लेक के नीचे वो बहुत शार्प थे और बहुत ज़ोर की पाँव के अंदर आरिफ के लगे। लेकिन ये कि बच्चों के लिए किसी एक को तो कूदना था पानी में कि सबसे पहले हम देखें कि पानी है कैसा। तो ये देखें यहाँ पर बच्चे जो हैं अब बोटिंग के लिए रेडी हो गए हैं। और ये माशाल्लाह सारा ने फ़र्स्ट टाइम बोटिंग की, लेकिन इसने क्विकली लर्न कर ली कि कैसे बोट को चलाते हैं। अच्छा, यहाँ पे बड़ों के लिए जो है ना इस तरह की ये वाली सॉलिड बोट्स जो हैं वो बड़ी ज़बरदस्त रहती हैं। ये बच्चों के लिए ठीक है बस ये बोट्स। वाटर जो था वो कोल्ड था हमारे लिए, क्योंकि हम यहाँ पर न्यू हैं। तो मतलब जो यहाँ के रिहायशी हैं उनके लिए तो वाटर बिल्कुल कोल्ड नहीं था, वो तो बहुत इंजॉय कर रहे थे। लेकिन हम क्योंकि यहाँ पे न्यू हैं और आपको पता ही है कनाडा की ये जो वो लेक है ये सारी बर्फ़ पिघल रही है, तो उसके ग्लेशियर जो पिघल रहे हैं वो इस तरफ वाटर आ रहा है, तो वो ठंडा था। तो खैर हाँ, लेकिन फिर भी बच्चों को तो हम कंट्रोल नहीं कर सके कि आप वाटर में मत जाओ, और लोग यहाँ पे इंजॉय भी कर रहे थे, उनके लिए ये कोल्ड नहीं था। लेकिन हम क्योंकि न्यू हैं तो हमारे लिए ये थोड़ा सा कोल्ड था। लेकिन द बेस्ट थिंग इज़ के बच्चों ने बहुत इंजॉय की बोटिंग। और जो है ये देखें यहाँ पे हर कोई अपनी प्राइवेट बोट लेकर आया हुआ है और खूब इंजॉय कर रहे हैं। अब बच्चों के साथ आरिफ हैं और ये देखें कुछ लोग स्विमिंग भी कर रहे हैं। तो इंजॉय करना अगर सीखना है तो आप कैनेडियन से सीखें, वो किस तरह से रहते हैं। और अगर आप इतने लॉन्ग ट्रैवल पे जाते हो तो भी आपको बहुत कुछ सीखने को मिलता है। मुझे बहुत सी चीज़ें यहाँ पे लर्न करने को मिली। ट्रैवल का मतलब ही है कि आप लर्निंग। तो मैं जिस मुल्क में जाती हूँ, जो चीज़ें देखती हूँ तो उससे मैं सीखती हूँ। तो यहाँ पे भी मैंने बहुत कुछ सीखा और मुझे बहुत कुछ सीखने को मिला। और ये जो व्यू थे ना ये तो बस मुझे बहुत ही मेरी जो थे ना अट्रैक्शन का बायस बने हुए थे। और ये देखें यहाँ पे मैं थोड़ी सी टिकटॉक बना रही हूँ। डेफिनेटली मुझे टिकटॉक तो बनानी होती है ना, टिकटॉक तो मेरा फेवरेट मशगला है। तो ये देखें जी आरिफ साहब, और ये मेरे इज़ुजान अज़लान खान जो थे, थोड़ा सा इनका मूड जो था ना ऑफ हो रहा था और मुझे पता लग रहा था इसके फेस से कि ये जो है ना थोड़ा सा अब इसको कोल्ड का मामला शुरू हो गया है। लेकिन अज़लान तो हमें पानी में ना रुकें ये हो ही नहीं सकते। तो ये देखें जी अज़लान जो है यहाँ पे टॉयज़ के साथ अब प्ले कर रहे हैं। पहले इन्होंने बोटिंग की है और अब ये टॉयज़ के साथ प्ले कर रहे हैं। और पीछे देखें बच्चे वाटर गन के साथ एक दूसरे के साथ प्ले कर रहे हैं। कनाडा में समर बहुत ही प्यारा होता है और बहुत ही इंजॉय करता है हर कोई जो है ना, बहुत इंजॉय करता है समर को। हालांकि धूप सख्त निकली हुई थी लेकिन हवा भी बहुत तेज़ थी, तो मौसम ज़बरदस्त हुआ था। और ये मेरी फ्रेंड माशाल्लाह ये मेरी बहुत अच्छी फ्रेंड है। और ये देखें जी इज़ा और अज़नान, ये इज़ा को क्योंकि कोल्ड लग चुका हुआ था तो इसके बाबा चाह रहे थे कि ये पानी में नहीं जाए, तो बस उसको समझा रहे थे। लेकिन हमारे बच्चे जो हैं वो पानी में तो बस उन्होंने इंजॉय तो करना था ना, वो आए हुए थे। तो ये देखें ये दोनों लगे हुए हैं अपनी मस्तियाँ करने।
और ये देखें दूसरी तरफ सारा जो है वो अपनी बोट को माशाल्लाह चला रही है। और व्यू आप चेक करें कितना ही ज़बरदस्त है पीछे, शानदार। ये हमने कहा भी अपनी थोड़ी मेमोरीज बना लें। और जी ये मैं मॉडलिंग करते हुए यहाँ पे आप पैर का व्यू चेक करें कितना ही ज़बरदस्त है, शानदार, खूबसूरत। और जी अज़लान ने अपना जो था रास्ता चेंज किया और ये अब दूसरी तरफ चला गया। यहाँ पे बच्चे जो थे ना वुड से वो बना रहे थे शिप, तो अज़लान जो है अब ये उनके साथ खेलना शुरू हो गया और अब इसका दिल था कि मैं इनके साथ खेलूं। तो ये देखिए नीचे पत्थर जो हैं वो बहुत शार्प हैं, लेकिन अज़लान जो है वो बिल्कुल भी शूज़ नहीं पहन रहा था और बस इसको यही था कि नहीं मुझे बस खेलने दो। तो ये देखिए अब ये इन बच्चों के साथ मिलके शिप बना रहा है, वुड की शिप। और बनाने से ज़्यादा इन बच्चे बेचारों को तंग कर रहा था। और ये भी बहुत बच्चे माशाल्लाह कूल थे और इनके पेरेंट्स भी बिल्कुल फ्रेंडली थे, बहुत ही अच्छे थे। कैनेडियंस की सबसे ज़्यादा ख़ास बात ये है कि ये बहुत फ्रेंडली होते हैं, स्माइली होते हैं। तो मेजॉरिटी आपको यहाँ पर ऐसे ही मिलेंगे जो बहुत फ्रेंडली हैं और स्माइल देंगे। तो मैं फिर इधर अज़लान के पास रुक गई क्योंकि ये दूसरे कॉर्नर पे आके यहाँ पे खेलना शुरू हो गया था। ये देखें बच्चों ने कितनी मतलब खुद से लकड़ी कलेक्ट करके तो ये बिल्कुल शिप बना रहे हैं इस टाइम। और ये हम तीन माशाल्लाह माशाल्लाह। और ये है खूबसूरत वाटरटन लेक। अब देखें लोग कितना जो है एंजॉय कर रहे हैं, पिकनिक मना रहे हैं। अच्छे कुछ बोट्स हैं यहाँ पे जो रेंट पे भी मिल जाती हैं, लेकिन वो आपको प्री बुकिंग करनी होती है। लेकिन हमें आइडिया नहीं था, हम क्योंकि फ़र्स्ट टाइम आए, तो नेक्स्ट टाइम हम जो है इस तरह की बोट जो है ना हम भी जो है ऑर्डर करेंगे, इस तरह की ना लेके रख लेंगे रेंट पे। और ये देखें जी अज़लान जो है अफसारा के साथ जा रहे हैं बोटिंग के लिए। हमारे अपने मुल्क में भी बहुत ही प्यारी प्यारी लेक्स हैं और इस तरह की हैं, लेकिन हमारे यहाँ पे नॉलेज नहीं है कि आप किस किस तरह इंटरटेनमेंट अपनी ले सकते हैं और कैसे कैसे। तो यहाँ पर ये देखें अपनी अपनी बोट्स लेकर आते हैं, पिकनिक मनाते हैं और बोटिंग करते हैं। जिसका दिल करता है वो स्विमिंग करता है, मतलब हर एक की अपनी मर्ज़ी है। और आप देख सकते हैं कि ये देखें, और इसकी दूसरी साइड पर आपको पता है यूएस बॉर्डर है और वहाँ से जो है इनका करीब जो है मोंटाना स्टेट इनकी करीब पड़ती है। यूएस जो है हमारा जैसे ही बॉर्डर क्रॉस करते हैं तो मोंटाना स्टेट है पहाड़ों में ही। तो ये देखें जी अज़लान फुल एंजॉय करते हुए।
पहाड़ बहुत ऊंचे ऊंचे और जो थे ना बहुत ही खूबसूरत लग रहे थे और ऊंचाई भी बहुत ज़्यादा, हाइट बहुत ज़्यादा थी इनकी। तो ये देखें बहुत ही खूबसूरत लग रहा था और पानी देखें कितना साफ़ है, खूबसूरत जो है व्यू, साफ़ सुथरा पानी, बस अल्लाह की शान है। और जी बस हमने अज़लान के कपड़े चेंज किए। अज़लान काफ़ी क्रैंकी हो रहा था और इसके बाबा ने इसको अब कंट्रोल किया हुआ है और हमें भूख भी लग गई थी, मैं खाने की नहीं ले सकी। और ये देखें ये खूबसूरत व्यू, हम ये देखें यहाँ पे ये व्यू मुझे बहुत ज़बरदस्त लगा यहाँ पे, तो मैंने कहा चलें आपके साथ भी शेयर करते हैं। और फिर हमने खाना वगैरह खा लिया सब कुछ, हम क्योंकि लंच साथ लेकर आए हुए थे, हम लोगों ने जो है वो लंच वगैरह किया। अज़लान जो था काफ़ी क्रैंकी हुआ था, जिसकी वजह से मैं लंच की वीडियो नहीं बना सकी, मुझे उसको संभालना पड़ा। और फिर ये देखें यहाँ पर हम आए, वॉशरूम था यहाँ पर। वॉशरूम तो बस ठीक ही था, बहुत क्लीन नहीं था, लेकिन ये कि ये व्यू बहुत शानदार था, बहुत ज़बरदस्त व्यू था। तो मैंने कहा चलो मैं इसको भी क्लिक करूँ आपके लिए। और इन दो छोटे छोटे बेबीज़ ने बहुत एंजॉय किया वाटर में। और ये देखें ज़बरदस्त इस तरह से बोट जा रही है और जो ब्लू वाटर है और इर्द गिर्द पहाड़ है, ज़बरदस्त। और जी बाकी का व्लॉग जो है वो मैं आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में शेयर करूँगी। तो अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आ रही है तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब मत करना भूलिएगा। और मैं आपको पार्ट 2 में बताऊंगी, फुल कैंपिंग दिखाऊंगी, बारबेक्यू दिखाऊंगी और जो है अपना सेकंड डे और नाइट, ये दोनों शेयर करूंगी इंशाल्लाह। ओके जी, अपना ख्याल रखें, अल्लाह हाफिज़।